तो ये है गाइस हमारा वाटरफॉल, इतना बड़ा वाटरफॉल, पानी पानी, बह गए लोग। तो अभी मैं आया हुआ था चूनाघोटा वाटरफॉल और भाई भारी डिसअपॉइंटमेंट मिला, क्योंकि वहां पे भाई एक लोटा पानी गिर रहा है और उस एक लोटे पानी को भी भाई लगभग 100 से 150 लोग देख रहे हैं। उससे ज्यादा पानी तो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, यहाँ पर है। यहाँ पे अगर देखोगे ना भाई, पानी भी एकदम साफ सुथरा और जो व्यू है वो भी बहुत तगड़ा है। देखो यहाँ पे लोग फोटोग्राफी कर रहे हैं, लेकिन भाई चूनाघोटा बिल्कुल। तो भाई वाटरफॉल में तो पानी नहीं था, लेकिन यहाँ पे जहाँ पे हम लोग आए हैं थोड़ा सा छोटा सा जगह है, लेकिन पानी भाई बहुत जबरदस्त है, भर के है और वाटर भी एकदम क्लीन है। तो अब हम लोग सोच रहे हैं यहीं पे मस्त पानी का मजा लेते हैं, अपने एंजॉयमेंट को खराब नहीं करते।